हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं एफएस पैक जो कि रिमिक्स करने में भी यूज़ होते हैं। दोस्तों इन सैम्पल पैक को आप डाउनलोड कर लेना और दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं फाइल को, वो भी बिना किसी। दोस्तों पूरा सैम्पल पैक है, दोस्तों एफएस पैक है। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देख लेना और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए दोस्तों एफएस पैक सुना देता हूँ मैं आपको। दोस्तों वीडियो को लाइक से ज़रूर कर देना। तो चलिए दोस्तों चलते हैं, एफएस पैक सुना देता हूँ मैं आपको। तो दोस्तों कैसे लगे आपको एफएस पैक? अगर आपको दोस्तों थोड़े से भी अच्छे लगे हो तो एफएस पैक, तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक कर देना। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। आपको ऐसे ही सैम्पल पैक इस चैनल पर मिलते रहते हैं। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में।